Realme 15 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आप सेटिंग के ऑप्शन में जाएंगे। यहाँ पे आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन दिख जाता है, उसको क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप मेक श्योर कर लेंगे कि यहाँ पे सब कुछ आपका फुल वॉल्यूम में ही होना चाहिए। होने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल कर लेंगे। स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पे साउंड इफ़ेक्ट सेटिंग का ऑप्शन दिख जाता है, इसको क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद करंट डिवाइस में अभी मेरा डिवाइस स्पीकर पे ही है। अगर जैसे आप ब्लूटूथ या किसी और चीज़ पे कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे आपकी साउंड इफ़ेक्ट की सेटिंग यहाँ से खुल जाएगी। यहाँ पे आपको OR रियलिटी में स्मार्ट मूवी, गेमिंग, म्यूज़िक का भी ऑप्शन दिख जाता है। जैसे आप मूवी देख रहे हैं तो ये आपके सराउंड में जितने भी आवाज़ें होंगी उसको वो कंट्रोल करके आपको मूवी साउंड में एकदम रियलिटी शो में आपको ये कन्वर्ट करके साउंड उसकी इफ़ेक्ट दिखाएगा। गेमिंग में भी जब आप गेम खेलते हैं तो उसमें गेमिंग का ही साउंड इफ़ेक्ट आएगा, म्यूज़िक में म्यूज़िक का आएगा। स्मार्ट तरीके से आप इस सबको कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इस तरीके से आप साउंड इफ़ेक्ट और क्वालिटी की सेटिंग कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए नमस्कार।